जुकीनी का इस्तेमाल कई तरीके से हो जाता है। कभी इसको सलाद के रूप में बनाते हैं तो कभी इसको सब्जी के रूप में बनाते हैं। तो आज मैं इसे टमाटर प्याज की सब्जी की तरह बना रही हूँ, जो कि खाने बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी और साथ ही साथ बनाने में बहुत ही जल्दी आसानी से बन भी जाएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने ले लिया कढ़ाई और उसमें डाल लिया तेल, और जैसे तेल गर्म हुआ उसमें डाला हमने तेज पत्ता, साथ में डाली लाल मिर्च और कुछ दाने डाले मेथी के। ज़्यादा मेथी न डालें, थोड़ा सा मेथी बहुत है। और जैसे ही मेथी आपका फ्राई हो जाए हल्का सा, तो उसमें डालें हम अजवाइन, और अजवाइन को भी अच्छे से फ्राई होने दें। अब इस साबुत मसाले को थोड़ा सा फ्राई कर लें, और जैसे ये फ्राई हो जाए इसमें आप डालें प्याज। प्याज को आप अपने पसंद के साथ काट सकते हैं, इसको स्लाइस में भी काट सकते हैं या फिर छोटा छोटा भी काट सकते हैं। तो बस अब आपको प्याज को डाल लेना है और उसको हल्का सा भून लेना है, और साथ ही आप डालें इसमें थोड़ा सा लहसुन जो भी बारीक कटा हुआ है, उसे डाल करके अब प्याज और लहसुन को आपने अच्छे से भून लेना है जब तक ये ब्राउन कलर का ना हो जाए, यानी कि गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो देखिए प्याज हमारा अच्छे से भून चुका है, और अब इसमें हम डालेंगे 2 दाने टमाटर के। ये बड़े दाने टमाटर के हैं, इसे चॉप में काट लिया है, और इसे अब अच्छे से हम इसमें डाल करके इसे भूनेंगे। तो टमाटर डालने के साथ साथ अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा मसाला। मसाले में हमने डाला है 1 टीस्पून सब्जी मसाला पाउडर, 1 टीस्पून इसमें हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून है नमक या फिर स्वादानुसार कह सकते हैं, और साथ ही साथ ले लिया है 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर। अब मसाले को हमें अच्छे से इसमें मिला लेना है, और टमाटर प्याज के साथ साथ इसे भी भून लेना है, जिससे कि हमारा टमाटर प्याज भी गल जाएगा और मसाला भी अच्छे से भून जाएगा। चलिए देखिए हमारा मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें हम डाल लेते हैं अपनी जुकीनी को, जो कि हमने छोटे क्यूब शेप में काटी हुई है। तो इसे इसमें डाल लेते हैं, और अब इस जुकीनी को अच्छे से हम मसाले के साथ मिक्स कर लेते हैं। इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये आसानी से बन जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 10 मिनट में आपकी ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। तो देखिए हमने मसाला अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है, और अब इसमें हम लगा देंगे ढक्कन, और ढक करके इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे, और ज़रूरत पड़ने पर इसे बीच बीच में हम हिलाते भी रहेंगे। ऐसा ज़्यादा समय नहीं करना पड़ेगा, बस 1 से 2 बार में ही आपकी सब्जी जो है पक जाएगी। तो देखिए हमारी सब्जी पक गई है। अब इसमें जो भी इसका रसा है, यानी कि इसने पानी छोड़ दिया है, तो बस अब आप इस सब्जी को खुला छोड़ दें, बिना ढके ही इसको पकाएं, और इसको बस चलाते रहें। इस तरह से क्या होगा कि आपकी सब्जी में जो आपका जूस आ गया है, इसका रसा आ गया है, ये सूख जाएगा और आपकी सब्जी बिल्कुल अच्छे से पक जाएगी। तो देखिए हमारी सब्जी भी अच्छे से पक चुकी है। बस अब लास्ट में इसमें हम डाल देंगे धनिया, जो कि बारीक कटा हुआ है। इसको डालने के बाद हमारी सब्जी पूरी तरह से बन के तैयार हो गई है। तो आप भी इसी तरह से जुकीनी की सब्जी बना सकते हैं। इसमें आप आलू भी डाल सकते हैं, या फिर आप बिना आलू के भी इसी तरह से बना सकते हैं। देखिए हमारी सब्जी तो बन के तैयार हो गई है। यकीन मानिए बहुत ही अच्छी बनी है, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। और एक चीज़ और बता दें, यदि आप टमाटर नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें टमाटर की जगह अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे भी आपकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो देखिए हमारी सब्ज़ी बन गई है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को यदि मेरी जुकीनी की सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे इस वीडियो ज़रूर लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ ही साथ कमेंट जरूर करें। सो थैंक यू फ्रेंड फॉर वॉचिंग माई दिस वीडियो। बाय।